ग्रिल बना दिया। इसमें तो डायरेक्ट देख रहा हूँ तो आँख खराब नहीं होगा ना, मोबाइल में तो आँख खराब नहीं होगा। हट जा, वेल्डिंग बनाने का तरीका देख। हाँ कौन सा वो जो तू किसके बाकी है गिरी वही ना, वो तो लगा दे लेकिन सपना ना लग पाई।